तो वेलकम है आज मेरे चैनल विस्की वर्ल्ड में। आज मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ होम रेमेडी फॉर कफ एंड कोल्ड, जो सीज़न अभी चला हुआ है। तो अभी मैं यूज़ करूँगा एक बाउल, जैसे आप देख रहे हैं। अब ये बाउल को हमने रख दिया गैस पे। नाउ आई एम गोइंग टू ऐड 2 ग्लास ऑफ वाटर। अभी ये 2 ग्लास मैंने डाल दिए पानी के। तो अब इसको मैं प्रॉपर गैस पे रखा हुआ है और इसको मैं अभी हीट होने दूंगा, ताकि जो मेरा पानी है वो प्रॉपर बॉयल हो जाए। तो आप देख सकते हैं मैं क्या क्या यूज़ कर रहा हूँ। हनी, लेमन और ये जैक डैनियल्स की बोतल। तो अभी इसी से हम एक प्रॉपर सा कफ रेमेडी सिरप बनाएंगे। अब मैंने लिए ये स्लाइसेस ऑफ लेमन, जो कि हम इस बॉइल्ड वाटर में डालेंगे। देखो अभी पानी बिल्कुल ही बॉइल्ड हो चुका है, तो इसको भी मैं सिम करूँगा। अभी सिम करने के बाद हम इसमें डालेंगे लेमन। ऐसे इसके स्लाइसेस लेमन के, तो ये हो जाएंगे स्लाइसेस। अब इसको मैं कर दूँगा फिर फुल, और इसको 5 से 7 मिनट तक ये जो स्लाइसेस हैं लेमन के, इनको बॉइल्ड होने दूंगा मैं, ताकि ये प्रॉपरली इस पानी के अंदर रच जाए। फिर हम यूज़ करेंगे जैक डैनियल्स, ये पतंजलि का हनी। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी ये मेरा वहाँ पे जो लेमन है वो बन रहा है। तब तक मैं इसमें ऐड करूँगा 2 टेबलस्पून ऑफ हनी, क्योंकि हनी मुझे एक फ्लेवर देगा जो मेरे गले को आराम देगा। और मेरे को हनी का टेस्ट बढ़िया लगता है इसमें, तो मैंने इसमें ये 2 टेबलस्पून डाल लिया हनी। अब हनी के बाद मैं इसमें 1 चम्मच डालूंगा जैक डैनियल्स का। अब देख सकते हैं जैसे एक तरफ मेरे यहाँ पर लेमन हो रहे हैं, तो तब तक मैं इसमें डालूंगा, शायद आपको यहाँ से दिख रही होगी, जैक डैनियल्स। तो अभी इसमें जैक डैनियल्स का 1 टेबलस्पून और ये 2 टेबलस्पून मैंने जैक डैनियल्स के इसमें डाल लिए। तो मैं यूज़ कर रहा हूँ आज जैक डैनियल्स, आप देख सकते हैं यूज़ कर रहा हूँ मैं। ये देखो आप, जो आपके लेमन है ना वो ऐसे होने चाहिए कि आप अगर नाइफ डाल रहे हो तो उसमें ये ऐसे प्रॉपरली ऐसे ये बॉइल हो जाने चाहिए। अब ये प्रॉपरली इसमें हो गए हैं, तो इसको अब सिम करके दिखाता हूँ आपको। ये इसमें हो गए हैं। तो जैसे कि अब जो लेमन्स हैं ये प्रॉपरली बन चुके हैं, तो मैं इनको लेमन को पहले ये ग्लास में डाल दूँगा। प्रॉपर ये लेमन इसमें डल गए हैं, देख सकते हैं आप। अब देखो मैं ये इसके अंदर पानी ऐड कर रहा हूँ, जो मैंने लेमन वाला वाटर वाला पानी बनाया है। ये मेरा प्रॉपर ऊपर तक ऐड हो गया। तो अब हम इसको अच्छे से स्टिर कर लेंगे, ताकि जैक डैनियल और जो मेरा हनी है वो प्रॉपरली हमारा इसके अंदर मिल जाए। तो ये आपकी होम रेमेडी तैयार हो गई है फॉर कफ कोल्ड स्नीजिंग के लिए। मैं प्रॉपरली आपको एक बार, तो ये देखो, इसको आप पीजिए, अपनी कफ कोल्ड स्नीजिंग सब चीज़ों को आप दूर कर सकते हैं। तो ये मैंने आज यूज़ की है, आप देख सकते हैं जैक डैनियल्स। थैंक यू।